नमस्कार दोस्तों। आज रिपेयर करेंगे ये जो एम्पलीफायर है, ये एम्पलीफायर रिपेयर करेंगे। एम्पलीफायर का दो चैनल है, चैनल ए एंड चैनल बी। चैनल बी जो है इसका प्रॉब्लम आ रहा है और चैनल ए जो है ये सही है। चैनल बी का साउंड थोड़ा सा नहीं, पूरा ही डाउन आ रहा है और हीट जो है बहुत हीट हो रहा है। थोड़ी देर चलने के बाद बहुत हीट हो रहा है एम्पलीफायर। तो चलो फिर आपको चेक करके दिखा देते हैं इसका प्रॉब्लम जो है कैसा आ रहा है। लेफ़्ट साइड का चैनल ए जो है वो बहुत ही क्लियर और हाई वॉल्यूम के साथ चल रहा है और राइट साइड में जो चैनल बी है साउंड हो तो रहा है, लेकिन साउंड बैठ के धीमे धीमे चल फ़ायदा नहीं हुआ। साउंड जो है पूरा ही बैठ गया और ऐसा लग रहा है कि स्पीकर जो है कहीं पे अटक गया। ठीक है, देखो पूरा वॉल्यूम बढ़ा दिया लेकिन साउंड का कोई इम्प्रूव नहीं हुआ। लेफ़्ट साइड का चैनल ए जो सही है उसका साउंड और एक बार आप लोगों को दिखा देता हूँ।
और एक जो नंबर है 2SC5200, एक ही नंबर है ये, वो भी एक ही नंबर है। तो चलो फिर एक एक करके चेक कर लेते हैं कौन सा वोल्टेज की वजह से ये जो प्रॉब्लम है आ रहा है यहाँ पे। मीटर को कर लिया DC रेंज में सेट। अब एक एक करके वोल्टेज चेक करेंगे। पहले जो वोल्टेज है मेन वोल्टेज फिल्टर कैपेसिटर के पास, जो ट्रांसफार्मर से डायोड के पास आता है, वो फिल्टर करके जो मेन वोल्टेज बनाता है वो वोल्टेज चेक करेंगे। ये जो प्रॉब्लम है ज़्यादातर एम्पलीफायर में छोटा छोटा स्पीकर चलाने की वजह से लोड पड़ता है, हाई लोड, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम ज़्यादातर यहाँ पे कितना, और चैनल बी का जो ट्रांजिस्टर का सप्लाई वोल्टेज है वो कितना दिखा रहा है। ठीक है, पहले चैनल ए का जो ट्रांजिस्टर का सप्लाई वोल्टेज है वो देखते हैं। पहले ये देखिए 25 वोल्ट, चैनल ए से ही है। और चैनल बी का जो ट्रांजिस्टर का सप्लाई वोल्टेज है वो देखेंगे 44 वोल्ट। यहाँ पे 44 वोल्ट बहुत ज़्यादा दिखा रहा है। यहाँ पे ट्रांजिस्टर का जो सप्लाई वोल्टेज है बहुत ही हाई दिखा रहा है। अब चेक करेंगे चैनल ए का जो दूसरा ट्रांजिस्टर है उसका सप्लाई वोल्टेज कितना दिखा रहा है वो देखेंगे। दूसरा ट्रांजिस्टर का सप्लाई वोल्टेज देख लीजिए 25 वोल्ट सही है। अब देखेंगे चैनल बी का जो दूसरा ट्रांजिस्टर है उसका सप्लाई वोल्टेज। देखिए यहाँ पे पूरा ड्रॉप दिखा रहा है 5.3 वोल्ट, पूरा वोल्टेज ही ड्रॉप है। तो चलो फिर पहले ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद वो दो जो ट्रांजिस्टर है जो वोल्टेज ड्रॉप कर रहा था, हाई कर रहा था, उसको देखेंगे। वो दो ट्रांजिस्टर को ओपन करके वो सप्लाई वोल्टेज चेक करेंगे। वहाँ पे वोल्टेज सही रहेगा तो वहाँ पे नया ट्रांजिस्टर लगाएंगे, फिर देखेंगे प्रॉब्लम जो है सॉल्व होता है कि नहीं। ज़्यादातर ये जो प्रॉब्लम है वो ट्रांजिस्टर ख़राब होने की वजह से ही ये प्रॉब्लम देखा जाता है। साउंड लो होने का जो प्रॉब्लम है 80% चांसेस रहता है दो ट्रांजिस्टर शॉर्ट होने की वजह से,
और 20% जो है वॉल्यूम भी ख़राब हो सकता है, और ऑडियो इनपुट का जो सेक्शन है वहाँ पे भी प्रॉब्लम हो सकता है। पहले जो है ओपन कर दिया। आप इसका वोल्टेज चेक करके देखेंगे। देखिए आप सही दिखा रहा है 25 वोल्ट दिखा रहा है, जहाँ पे 44 दिखा रहा था। ये ऑडियो सिग्नल का इनपुट वोल्टेज ये भी सही दिखा रहा है। और ये चैनल ए जो है इसका ऑडियो सिग्नल का इनपुट वोल्टेज, और ए है ट्रांजिस्टर का सप्लाई वोल्टेज, ये भी सही है। - 25 वोल्ट सही है। अब इसमें नया ट्रांजिस्टर डालेंगे। ट्रांजिस्टर का जो नंबर है आप देख सकते हैं। अब देखिए कहाँ पे कौन सा ट्रांजिस्टर लगेगा। यहाँ पे लगेगा 548 का जो ट्रांजिस्टर है वो लग जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे लगेगा 558 का जो ट्रांजिस्टर है वहाँ पे लग
सोल्डरिंग जो है पूरी तरह कंप्लीट हो चुका है। अब चेक करेंगे ट्रांजिस्टर का जो सप्लाई वोल्टेज है वो चेक करके देखेंगे। पहले जो वोल्टेज आ रहा था ड्रॉप होके हाई होके आ रहा था वो अब कहाँ पे कितना दिखा रहा है अब देखेंगे। पहले देखेंगे ये वाला जो ड्रॉप होके दिखा रहा था ये अब सही है, 24 वोल्ट दिखा रहा है। और अब देखेंगे जो 44 दिखा रहा था पहले अब कितना दिखा रहा है वो देखेंगे। देखिए ये भी सही है, 24 वोल्ट के आसपास, मतलब सही है। इसका वोल्टेज देखेंगे ये भी 24 के आसपास। ये दोनों लोड में है इसलिए 24 के आसपास दिखा रहा है। दोनों साइड का ट्रांजिस्टर का जो सप्लाई वोल्टेज है वो सही है। अब लाइन दे के देखेंगे साउंड जो है वो क्लियर आ रहा है कि नहीं। पहले जो साउंड लो होके आ रहा था अब जो है साउंड क्लियर आ रहा है कि नहीं। पहले जो है राइट साइड का चैनल बी जो पूरी तरह बैठ के आ रहा था साउंड वो चेक करके देखेंगे वो सही हुआ है कि नहीं। चलो फिर चैनल बी में जो राइट साइड का चैनल बी उसमें स्पीकर कनेक्शन कर लेते हैं। अब देखेंगे साउंड जो है क्लियर हुआ है कि नहीं। कोई भी हीटिंग इशू नहीं आ रहा है, हीटिंग का जो इश्यूज़ है वो भी नहीं आ रहा है।